बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं यासिर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। जी, आज मैंने एक और न्यू डिज़ाइन बनाया, माशाल्लाह बहुत प्यारा बना है। ये गोल्डन कलर का सूट है, कॉटन का। उसके ऊपर मैंने बनाया कंट्रास्ट धागे से, रेशमी धागे से। इसमें जो दो लाइनें वो मैंने लगाई हैं वो वाइट कलर की, और दरमियान वाली जो लाइन है वो मैंने लगाई हुई है ब्लैक कलर की। इसका मैंने छोटा सा गत्ते का पीस कटिंग करके रखा हुआ, उसके साथ मैंने ये निशान लगाते हुए ये पट्टी पे, और पट्टी पे तो टोटल हमने ये डिज़ाइन बनाया, बहुत प्यारा बना। और कॉलर की दोनों यानी कि साइडों पे एक एक वही गत्ते का निशान लगा के हमने कॉलर के ऊपर बना दिया। इसी तरह हमने कफ पे भी एक ही बनाया। देखिए, मैं आपको पास से दिखा रहा हूँ, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बना है। तो ये आप किसी भी कपड़े पे बना सकते हैं। अगर बैन होता तो बैन पे मैंने सारी साइड पे बनाना था। कफ पे भी मैंने एक ही बनाया, और मैं कॉलर पे भी मैंने एक तरफ ही बनाया, लेकिन अच्छा लग रहा है। सिंपल सा डिज़ाइन है, माशाल्लाह बहुत प्यारा बना है।